Motivating workers. Let's review the topic. Why people work? Reason kya hai? Why people work? First reason kya hai? Money. To pay for necessities and some luxuries. Definitely, जब मनी होगी तो फिर आप wants and needs पे होंगे. Second is security, a sense of security that is knowing that your job and pay are safe. You are not likely to lose your job. Sense of security में job security आ जाती है that you are having a permanent job. Okay, and next day that you will go back to your job and continue your work. Other reason to work for social needs. Feeling part of a group or organization, meeting people, making friends at work. And mind you, just like we discussed earlier, these are the points for the Maslow's. That's what is going to come later on as well. So we are social animal, right? So hum log ko jo hai log chahiye hote hain, not only at home but also at work, so that we are going to be a part of the team and we'll be more comfortable when we are going to work as a team. Another reason for esteem needs self-importance. And self-importance is feeling important, feeling that the job you do is important. The example I give my students in the class, जब आप KFC जाते हैं या पिज़्ज़ा हट जाते हैं फॉर द डाइनिंग, तो वहाँ पे आप एम्प्लॉय ऑफ द मंथ एंड इवन देर आर सो मेनी प्लेसेस दैट दे मेक यू फील इम्पोर्टेंट कि भाई एम्प्लॉय ऑफ द मंथ एंड इवन स्कूल दे डू अ प्रैक्टिस सो ऑफन कि भाई नए स्टूडेंट परफॉर्म रियली वेल टू स्टूडेंट ऑफ द मंथ सो दैट कम्स अंडर एस्टीम नीड्स एंड सेल्फ इम्पोर्टेंस. Job satisfaction, enjoyment is derived from feeling that you have done a good job. Well done, good job. चाहे वो स्पोर्ट्स में हो, जब वो सेंचुरी करता है प्लेयर और वो जंप मारता है, yes, I did it. या फिर ये कि कोई ऐसी टास्क दिया हो हम अकम्प्लिश कर लें. ठीक है, तो enjoyment कब आता है? When you work or when you do the work जो कि आपके अपने इंटरेस्ट का हो. So it is very important that you do what you have interest in. Now this is a big difference in front of us ke well motivated worker or unhappy worker kya fark hai dono. Theek hai, well motivated worker dekhe agar hum to high productivity employees work more effectively. Definitely when the worker is going to be well motivated in return he is going to be more productive in less span of time he can work better. As a consequence of that, it increases the output, and when the output is going to increase, so definitely higher profits. On the other hand, if you are going to look into the unhappy workers, or चाहे वो उसको payment ना मिल रही हो कोरोना की वजह से, या जो है वो bore हो चुका हो, या there are so many reasons, especially nowadays के I mean they are not getting paid well, or maybe market से उसे कम rate मिल रहा हो, तो definitely he is or she is not going to work very effectively. As a result of that, output uski low hogi aur fir kya hoga eventually ki aapke lower profits honge, right? If we move on, so motivations ki theories aati hain aur sabse pehle jo hum jo sabse important theory jo hum discuss karenge that before we move on to F.W. Taylor, we are going to look into Maslow's theory, the most important theory of all, whether it's O-level, A-levels, VP, MPA, this Maslow is going to be with us for a very long period of time. Okay. Now, Abraham Maslow studied employee motivation. He proposed a hierarchy of needs shows in this diagram. If you are going to look into it, it's a pyramid. Of five levels, 1, 2, 3, 4, 5, starting from the bottom, that is start with the physiological needs. And in the physiological needs, that comes food, rest, recreation, shelter, which is high enough to meet weekly bills.
business or manager has to keep in mind that whenever the employee get paid, so supposed to meet the basic needs. ठीक है, दिस इज वन ऑफ द रीजन के जो डेवलप कंट्रीज होती हैं तो वहाँ पे जो मिनिमम वेजेस होते हैं वो हाई इनफ होते हैं, इतने होते हैं कि वो आराम से जो है अपने बिल्स पे करते हैं, अपनी ग्रोसरी कर ले डिपार्टमेंटल स्टोर. इवन नाउ रेसिफी लोग जो अभी कोविड 19 की वजह से 3 महीने की जो गवर्नमेंट पेमेंट कर रही है टू द वर्कर्स के जिनकी जॉब नहीं है, जो घर में बैठे हैं, वन मेक श्योर के वो जो है उनको अपनी बेसिक, क्योंकि इफ यू आर नॉट गेटिंग योर यू नो बेसिक नेसेसिटीज फूड शेल्टर क्लोथिंग, सो हाउ यू आर गोइंग टू गेट मोटिवेटेड व्हेन द वर्कर इज गोइंग टू बी अचीव दिस लेवल, सो ही और शी इज नॉट गोइंग टू बी मोटिवेटेड एनी फर्दर. इसी तरह के जब एक बंदे का पेट भरा हुआ होता है तो नो मैटर हाउ मच यू आर गोइंग टू मोटिवेट, सो दैट पर्सन you know is not going to be motivated further. So as a consequence of that, being a manager, you have to look into okay, how you can reward him in some other way. So phir aap kya job security offer karte ho, like safety or security needs, protection that includes protection against danger, protection against poverty, fair treatment. So these are all the things that comes under the category of the job security, and this is one of the reason government jobs are very much in demand, we could say that. And why is the reason? Because people know ke bhai, once you are going to get in, nobody is going to fire you, no matter whether the business is going to suffer from losses. We have a very good example like PIA, Pakistan Railway. Even though all these organizations are suffering from losses, but the employees' jobs are secure. The next level of motivation for the employees is social needs, just like we were discussing previously. That includes friendship, a sense of belonging to a team, right? Work colleagues that support you at work. So it's very important that you have colleagues that are not against you. Instead, they are going to be in support of you. So aapko support karenge, especially when you are in the beginning or you are switching your job and you go to some other place. If the workers are supportive, so it's not going to get you really, in difficult situation, and you are going to be adjusted in a very short span of time, right? लेकिन अगर colleagues आपके जो हैं unfriendly होंगे तो आपको hostile attitude भी मिलेगा और आपको जो है ज़्यादा time लगेगा adjust होने में. नेक्स्ट लेवल ऑफ मोटिवेशन अकॉर्डिंग टू द मैस्लो के जब ये तीनों लेवल्स फुलफिल हो जाते हैं, अब जो एम्प्लॉय जो मोटिवेट होगा इज अकॉर्डिंग टू द एस्टीम नीड्स. एंड व्हाट इज एस्टीम नीड्स? बीइंग गिवन रिकॉग्निशन फॉर अ जॉब वेल डन और हैविंग स्टेटस एंड रिकॉग्निशन अचीवमेंट इंडिपेंडेंस उसको दी जाए विद द टू वे कम्युनिकेशन और मे बी विद द लेसेस फेयर लीडरशिप. ओके, सो he or she is going to feel like okay now unko unki job recognize ki ja rahi hai and so on. The highest level, if you are going to look into that, self actualization, that means succeeding to your full potential, feeling that you have done a good job, not just for financial and personal reward. Okay, and being promoted and given more responsibility, usme aapko jo hai responsibility zyada di jayegi. Aage hum dekhenge ki hum do ways hote hain responsibility dene ke, right? Ek hoti hai job enlargement aur job enrichment, uska hum difference dekhenge. Aur promotion se kya hota hai ki you feel like okay now I am at a higher level, जिसमें आपकी पर्क्स और बेनिफिट्स भी बढ़ जाते हैं, सैलरी भी बढ़ जाती है और डेजिग्नेशन भी बढ़ जाती है, तो यू फील लाइक यू आर राइट ऑन द टॉप, यू आर ऑन द मून, राइट? सो दैट इज द हाईएस्ट लेवल ऑफ मोटिवेशन. ओके, एंड डेफिनेटली ऑल द वर्कर्स वुड लाइक टू गो ऑन. नेक्स्ट थ्योरी अगर हम देखें वो है F.W. टेलर की. Now, Frederick Taylor started his working life as a laborer in a factory in the US in 1880s. He rose to become chief engineer. So, he basically engineer tha. And he usne jo experiment conduct kiya in the factory.
और उसकी थ्योरी जो मशहूर है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट दैट इज इकोनॉमिक मैन, जो टेलर की जो थ्योरी है इकोनॉमिक मैन, बिकॉज ही सी द वर्कर्स लाइक मशीन्स, के भाई उनको जो है भाई और एक ही तरह से आप उनको जो है मोटिवेट कर सकते हो, और ये ही इज द वन एक्चुअली ब्रिंग इन द कॉन्सेप्ट जो हम आगे पढ़ेंगे, जो कि पीस रेट और टाइम रेट का कॉन्सेप्ट है, यही लेकर आया था. नाउ During this time, he conducted experiments at the steel company where he worked into how labor productivity could be increased. Taylor based his ideas on the assumption that all individuals are motivated by personal gain and therefore, if they are paid more, they will work more effectively. He was looking at workers who work in factories. He broke down their jobs into simple processes and then calculated how much output they should be able to do in a day. If they produce this target output, they would be paid more money. Taylor saw employees rather like machines. अभी मैंने बताया था कि वो जो अपने जो workers को देखता है, it's like more like machines. When they were working hard, their productivity would be high and therefore their labor cost would be low. Any extra output would be worth more than the extra pay the workers received. ठीक है, तो वो जो है ज़्यादातर उसका autocratic leadership होता है. जस्ट लाइक वी डिस्कस इन द लास्ट क्लास एंड ऑल, कि वो जो है वर्कर्स को और जो है इतना ज़्यादा वर्कर्स फ्रेंडली नहीं है, इज मोर लाइक अ सेट कॉन्सेप्ट एंड ऑल. टेलर्स आइडिया रिजल्टेड इन बिग बिग प्रोडक्टिविटी गेन्स एट द कंपनी वेयर ही वर्क एंड मेनी अदर बिजनेस अडॉप्टेड दिस आइडिया, बट देयर आर सेवरल क्रिटिसिज्म ऑफ टेलर आइडिया. हिज आइडिया वर टू सिंपलिस्टिक, एम्प्लॉइज आर मोटिवेटेड बाय many things and not just money. You can pay an employee more money, but if they are not fulfilled by their work in some way, there will be no increase in their effectiveness at work and there will be no productivity gains. A practical problem arises if you cannot easily measure an employee's output. ये बड़ा problem था कि भाई जरूरी थोड़ी है, service में आप कैसे जो है employees की output कर सकते हैं, जैसे हम piece rate की बात करते हैं कि भाई चलो अगर ये कि डेनिम की फैक्ट्री है, टेक्सटाइल मिल है या लैपटॉप्स की है, कोई और जो है वो जो सेकेंडरी अगर बिजनेस है, तो वी कुड काउंट द नंबर ऑफ यूनिट्स और अकॉर्डिंग टू द नंबर ऑफ यूनिट्स पीस रेट हो सकता है. बट व्हाट अबाउट द सर्विस इंडस्ट्री लाइक द टीचर, द अकाउंटेंट, द लॉयर और मे बी स्टाफ एट द होटल. So how the productivity or how is going to be calculated? So it is going to be very difficult, right? Now next thing, if you are going to look into, if you have other theories, because we already discussed F.W. Taylor, we already discussed the Maslow's. One of the other important theory that is called the Hertzberg theory, and. According to Frederick Hertzberg's motivation theories were based on his study work on engineers and accountants in the US. According to Hertzberg, humans have two sets of needs. One is for the basic animal needs, which he called hygiene factors or needs. And the second is for human being to be able to grow psychologically, which he called motivational needs or motivators. Okay. So, do batae jo basic category do ki jo हर्ट्सबर्ग ने, एक तो मोटिवेटर्स और दूसरा हाइजीन फैक्टर्स का. अच्छा, अभी अगर हम यहाँ देखें मोटिवेटर्स जो हैं, इसमें क्या आता है, अचीवमेंट है, रिकग्निशन है, पर्सनल ग्रोथ डेवलपमेंट है, एडवांस प्रमोशन है एंड वर्क इटसेल्फ. तो वर्क इटसेल्फ भी बड़ा ज़रूरी होता है मोटिवेशन के लिए, कि इफ़ यू डोंट लाइक द वर्क नो मैटर कि हाउ मच रिवॉर्डिंग इज गोइंग टू बी, आप जो है इफ़ यू आर नॉट इंजॉइंग इट At a certain period of time, you are going to leave your work. आप छोड़ दोगे उसको, आप नहीं करोगे, ठीक है. तो this is why it's very important that you need to love your work. आपको देखना होता है कि कौन सा profession है जो आपको जो देख सके motivators, और ये फिर जो hygiene factors है ये demotivators भी कराते हैं, ठीक है. जैसे status है, security है, working conditions है, आपके AC नहीं लगा हुआ, या फिर ये कि lighting इतनी अच्छी नहीं हुई, कंपनी पॉलिसीज जो हैं वो वर्कर्स फ्रेंडली नहीं है, आपके रिलेशन विद सुपरवाइजर अच्छा नहीं है. बहुत से आपको पता है कि जो बहुत से वर्कर्स दे आर लीविंग देयर जॉब नॉट बिकॉज ऑफ द कंपनी, बहुत से ऐसे इसलिए भी छोड़ देते हैं कि उनके जो सुपरवाइजर हैं दे आर नॉट रियली फ्रेंडली,
although they are not really in a positive frame of mind. रिलेशन विद सबऑर्डिनेट्स, आपकी इंटरनल पॉलिटिक्स है या कुछ और है, आपके इतने अच्छे जो रिलेशनशिप है नहीं है उनसे. एंड द लास्ट बट नॉट द लीस्ट जो है कि सैलरी जो है अप टू द मार्केट नहीं है. तो ये फैक्टर्स उसने बताया कि भाई अगर इन फैक्टर्स को देखा जाए, कंपनी अगर फोकस करे, मैनेजर्स देखे, तो डेफिनेटली जो वर्कर की प्रोडक्टिविटी जो है वो क्या हो जाएगी, वो बढ़ जाएगी. Now, फिर हम बात करते हैं जो मोटिवेटिंग फैक्टर्स क्या हैं, जिसमें आपके फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स होते हैं, नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स होते हैं जिनको हम फ्रिंज बेनिफिट्स या पर्क्स भी कहते हैं जी, और फिर अदर वेज हैं जिसमें आपकी जॉब सेटिस्फेक्शन हम देखेंगे आगे. उसके बाद आपका जिसमें आपके अदर वेज में जॉब एनलार्जमेंट, जॉब एनरिचमेंट आ जाता है, राइट. और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, जॉब रोटेशन, दैट हाउ वी आर गोइंग टू डू इट. अच्छा, फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स में अगर हम देखें, मोटिवेटर्स दैट इंक्लूड मनी, इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ मैनेजमेंट एंड ऑफन द ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट टू मोटिवेट द वर्कफोर्स. अ वेल मोटिवेटेड वर्कफोर्स हेल्प्स टू रेज प्रोडक्टिविटी. एम्प्लॉयज हु आर वेल मोटिवेटेड टेंड टू हैव फ्यूअर डेज ऑफ वर्क एंड आर लेस लाइकली टू हैव ग्रीवेंसेस व्हिच रिजल्ट इन स्ट्राइक एक्शन. सो हाउ कैन मैनेजर्स मोटिवेट देयर एम्प्लॉयज, वेदर इट be in the office or on the factory floor, there are three factors which can motivate employees: financial rewards, non-financial rewards, and just like I told you, the third way is introducing ways to job satisfaction. Now, ab hum dekhte hain, what are the financial rewards? Wages. Wages are often paid every week, sometimes in cash, sometimes in a bank account. देखिए हमारे यहाँ क्या होता है, विजेस आर पेड, जैसे हम दिहाड़ी बोलते हैं, एवरी डे. ओके, वी आर गोइंग टू पे द, और इन द फैक्ट्रीज इज गोइंग टू पे से ऑन द मंथली बेसिस. ठीक है, कैलकुलेशन, देयर आर टू वेज फॉर द कैलकुलेशन. एक तो होती है आपकी टाइम रेट पे, कि अगर $10 एन आवर है और 40 आवर्स उसने काम किया है, तो 10 × 40 क्या है, 400 हो गया. ठीक है. अच्छा, दूसरे तरीके क्या होता है, जैसे हमने बात की पीस रेट पे, लेकिन वो ज़्यादातर सर्विस में नहीं चलता, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ ज़ाहिर है, यूनिट्स कैसे देखेंगे. तो पीस रेट पे, जैसे फॉर एग्जांपल ये देख लिया कि वो 10 बॉक्सेस एक दिन में बना रहे, कोई 12 बना रहा है, कोई 8, तो एक एवरेज बना लिया, से 10 बॉक्सेस इज एन एवरेज. अब इससे ऊपर जो भी बनाएगा इज गोइंग टू बी रिवॉर्डेड, से डबल द रेट व्हाट इज गिवन टू द अदर्स. और अगर वो जो है कोई लेस कर रहा है, तो फिर उसको जो है वार्निंग मिलेगी कि भाई आपकी जो प्रोडक्टिविटी डाउन हो रही है, तो यू हैव टू बी केयरफुल अबाउट इट. आपको दूसरा है सैलरीज. अगर हम सैलरीज में देखें, तो सैलरीज जो है वो जाहिर है कि जो वाइट कॉलर वर्कर्स को मिलती है. देर आर टू काइंड ऑफ वर्कर्स, वाइट कॉलर्स एंड ब्लू कॉलर्स. क्या डिफरेंस है, वाइट कॉलर्स आर यूजली कंप्राइज ऑफ मैनेजमेंट वर्कर्स, लाइक यू नो मैनेजर्स, डायरेक्टर्स, ठीक है, ऑफिस वर्कर्स, एंड also in a comes under the service sector like teachers, doctors, lawyers, chartered accountants. Okay. And blue collar workers are the one who are consist of usually semi-skilled or unskilled workers that comprise of salaries, who are getting the salaries for that, or better to say they are getting the wages. Now, the other ways we are going to look into for payment of workers in terms of financial rewards, commission. Now, what is commission? Commission often paid to sales staffs. The more sales they make, the more money they are worth, similar to piece rate. This encourages the sales staff to sell as many products as possible. This should be good for the business as sales may increase. However, if the sales staff are very persuasive and encourage people to buy goods they don't really want, then the business may see its sales increase only in the short term and then fall again as it gets a bad reputation. It can be very stressful for the sales staff, because if they have a bad month, their pay will fall. Most of the time, kya hota hai ki basic pay hoti hai, aur basic, on the top of that, फिर कमीशन होता है, स्पेशली टू द सेल्स पीपल, के इनको परसुएट करना पड़ता है, कन्विंस करना पड़ता है कि भाई आप ये बाय करें, आप ये बाय करें.
मोस्टली किन बिजनेस में होता है, लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस में होता है कि भाई आप इंश्योरेंस ले लें, या फिर जो है वो इफ यू आर गोइंग टू लुक इनटू कि आपकी पर्सनल सेलिंग में होता है, ठीक है, कि आपको जो है यू हैव टू सेल यूज कार्स, ठीक है, या फिर आपको जो है स्टेट एजेंट्स हैं या कुछ इस तरह, तो जहाँ भी पर्सनली जो है वो सेल्फ आइटम नहीं है, क्योंकि ग्रोसरी स्टोर में तो सेल्फ आइटम होता है कि आप गए आपने खरीदा, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं कि आपको कन्विंस करना होता है, और कुछ प्रोडक्ट्स होती हैं जैसे हमने बात की इंश्योरेंस की, यूज कार्स की है, स्टेट एजेंसी है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है कि कमीशन बेसिस होता है, लेकिन ये कैश में होता है, इसीलिए ये आता है आपके किस कैटेगरी में, जो कि मॉनेटरी रिवॉर्ड्स। इसके अलावा अगर हम देखें तो आपका है प्रॉफिट शेयरिंग, एम्प्लॉयज रिसीव अ शेयर ऑफ द प्रॉफिट्स इन एडिशन टू देयर बेसिक सैलरी, दिस विल मोटिवेट द वर्कर्स टू वर्क हार्ड एज दे ऑल रिसीव अ शेयर ऑफ द प्रॉफिट्स अर्न्ड बाय द बिजनेस, द रेस्ट ऑफ द प्रॉफिट्स विल बी पेड एज डिविडेंड्स टू द शेयर होल्डर्स आर रिटेन्ड बाय द बिजनेस। प्रॉफिट शेयरिंग इज ऑफन यूज्ड इन द सर्विस सेक्टर वेयर इट इज डिफिकल्ट टू आइडेंटिफाई एन इंडिविजुअल एम्प्लॉयज कॉन्ट्रीब्यूशन टू द इंक्रीज प्रॉफिट, बट दे विल ऑल बेनिफिट फ्रॉम मोर प्रोडक्टिव। वेरी गुड वे टू मोटिवेट द एम्प्लॉयज, आप बोल रहे हैं कि भाई अब हम क्या करेंगे, हम प्रॉफिट शेयरिंग करेंगे, तो दैट एंटाइज दैट इंड्यूस द वर्कर्स के भाई ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स कर दिए, क्योंकि जितनी ज़्यादा सेल्स होगी उतना ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा, और जितनी ज़्यादा प्रॉफिट होगा जाहिर है कि उन्हें इतनी ही परसेंटेज मिलेगी। अनदर वे फॉर द मॉनिटरी रिवॉर्ड्स टू मोटिवेट वर्कर्स, बोनस। अच्छा, बोनस दो तरह के होते हैं, ठीक है, एक तो होता है कि जो कि आपको ओकेजन्स पे मिलता है, जैसे ईद हो गई, क्रिसमस हो गई, ठीक है, एनुअल बोनस हो गया, और एक होता है आपको जो है परफॉर्मेंस की बेस पे मिलता है कि भाई अच्छी परफॉर्मेंस की उनको, एंड दैट इज ए मोस्ट ऑफ द टाइम इक्वल टू 1 month बेसिक सैलरी, ठीक है, जितनी सैलरी है, अगर किसी की 50,000 सैलरी है तो दैट पर्सन इज गोइंग टू गेट 1 lakh, एक तो 50,000 उसकी सैलरी एंड 50,000 इन टर्म्स ऑफ बोनस। अ लम सम पे टू वर्कर्स व्हेन दे हैव वर्क वेल, इट कैन बी पेड एट द एंड ऑफ द ईयर और एट इंटरवल्स ड्यूरिंग द ईयर। द अदर वे ऑफ मोटिवेटिंग वर्कर्स थ्रू द मॉनेटरी रिवॉर्ड इज परफॉर्मेंस रिलेटेड पे, एम्प्लॉय पे इज लिंक्ड to the effectiveness of their work, again often used where output can readily be measured, for example police officers, teachers, managers or health workers. To assess their performance, business often use a system of appraisal. अब ये appraisal क्या है, तो appraisal जो है एक तरह का टेस्टिंग सिस्टम होता है, या एक तरह का स्टैंडर्ड को टेस्ट किया जाता है। अप्रेजल इज वेर एन एम्प्लॉयज इमीडिएट सुपरवाइजर ऑब्जर्व देयर वर्क, ऑब्जर्व किया जा रहा, टॉक्स टू द वर्कर्स कुलीज एंड देन कैरीज आउट एन इंटरव्यू विद द एम्प्लॉई टू डिस्कस देयर प्रोग्रेस एंड देयर इफेक्टिवनेस, ट्रेनिंग नीड्स में बी आइडेंटिफाइड एट द अप्रेजल इंटरव्यू एंड दिस शुड हेल्प टू इम्प्रूव द एम्प्लॉईज इफेक्टिवनेस इन द फ्यूचर। तो अगर हम देखें कि जो वर्कर जो है अगर तो सही है, हमने जो हमने स्टैंडर्ड रखा है उसको मीट कर रहा है, तो इट्स ओके, ठीक है, उसको रिवॉर्ड भी मिल जाएगा। अगर अंडर पार है और स्टैंडर्ड को मीट ही नहीं कर रहा, तो फिर उसको ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि जो है वो अप टू द मार्क आ जाए। नेक्स्ट वे ऑफ मॉनेटरी रिवॉर्ड इज शेयर ओनरशिप, इज एम्प्लॉयज आर गिवन सम शेयर्स इन द कंपनी, दिस शुड इनकरेज देम टू वर्क हार्ड एज दे विल रिसीव डिविडेंड्स इफ द कंपनी डज वेल, ऑल्सो द शेयर प्राइस विल इंक्रीज इफ द कंपनी इज डूइंग वेल, सो इंक्रीज द वैल्यू ऑफ द शेयर्स। दो फायदे हैं इसमें, नंबर वन एक तो डिविडेंड मिलता है, दैट इज द प्रॉफिट बिकॉज दे आर द शेयर होल्डर्स नाउ, ठीक है, और सेकेंड क्या होता है कि मार्केट में शेयर की वैल्यू बढ़ती जाती है, तो दो एडवांटेजेस। सो इफ यू आर गोइंग टू सम अप ऑफ मेथड्स ऑफ फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स, PRP परफॉर्मेंस रिलेटेड पे है, कमीशन है, वी हैव बोनस, सैलरीज, शेयर ओनरशिप, वी डू हैव प्रॉफिट शेयरिंग, ठीक है, वेजेस, देर आर टू वेज टू गे टू पे वेजेस टू द वर्कर्स, एक होता है पीस रेट और सेकेंड है आपका टाइम रेट।
Now, non-financial rewards, your motivators. अच्छा इनको फ्रेंच बेनिफिट्स भी कहते हैं. Now, fringe benefits are non-financial rewards given to employees. और इसका एक और नाम भी है जो कि आपकी चॉकलेट के भी है बाइक एडवेंट, दैट इज कॉल्ड पर्क. ठीक है, तो हमने क्या सीखा कि नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स भी कहलाते हैं, फ्रेंच बेनिफिट्स भी कहलाते हैं और पर्क्स भी. ओके, एंड दिस इज वेरी कॉमन इफ यू आर गोइंग टू लुक इनटू, जिसमें लेट्स लुक इनटू द डिटेल बिफोर वी गो ऑन कंपनी दीज बुलेट पॉइंट्स. इन एडिशन टू फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स, फर्म्स मे गिव नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स. Non-financial rewards vary according to the seniority of the job. Factory workers may get discounts on the firm's products, but they would not all have a company car, whereas a senior manager may have several non-financial rewards, such as a house, a car, and an expense account. These are sometimes called perks or fringe benefits of a job. Non-financial rewards may include company vehicle car, discounts on the firm's product, health care paid for, children's education fees paid, free accommodation, share options where company shares are given to employees, generous expense accounts for food and clothing, pension paid for the business. Sometimes jo hai company they do pay free trips abroad, holidays and all. Okay, ab company, for example, if you are working at the say Metro or you are working at Honda, तो कंपनी जो है वो आपको एक डिस्काउंट दे देगी कि भाई मेट्रो पे इफ यू डू द ग्रोसरी तो यू विल बी गेटिंग 5% डिस्काउंट ऑन योर ग्रोसरी बिल, लाइक दैट. ठीक है, तो आपको एज कम्पेयर टू रेगुलर कस्टमर जो है वो आपको मिलता है. ठीक है, एंड डेफिनेटली दिस इज वन ऑफ द रीजन जो व्हेन व्हाई पीपल दे वुड लव टू वर्क टू द मल्टीनेशनल कंपनीज. ठीक है, बिकॉज दे ऑफर रियली गुड पर्क्स, फ्रेंच बेनिफिट्स बहुत ज्यादा ऑफर करते हैं. इफ यू आर गोइंग टू लुक इनटू थर्ड वे, ठीक है, थर्ड जो है वो क्या है आपकी जॉब सेटिस्फेक्शन. नाउ व्हाट मींस बाय जॉब सेटिस्फेक्शन, इफ यू आर गोइंग टू लुक एट द डेफिनेशन, जॉब सेटिस्फेक्शन इज द एम्प्लॉयमेंट डिराइव्ड फ्रॉम फीलिंग दैट यू हैव डन अ गुड जॉब. अच्छा, I would like to give example here. If you are going to look into nurse or a machine operator, so nurse ki example, even we know about it, okay, doctor is a really respectable job and all, right? But when it comes to the nurse, so we know ke jo doctor hai, usko to badi achhi jo hai wo salary mil rahi hoti hai, but in our culture, nurse they are not getting that much paid, right? लेकिन उसको एक सेटिस्फेक्शन मिली होती है, जैसे आजकल देखें कोरोना की वजह से जो है बहुत सारी डेथ्स हो रही हैं, इलनेसेस हैं. ठीक है, COVID-19 की वजह से देयर आर सो मेनी पीपल दे लॉस्ट देयर लाइफ. ठीक है, तो डॉक्टर्स जो हैं, नर्सेज हैं, अपनी आपको खतरे में डाल के टायरलेसली दे आर वर्किंग राउंड द क्लॉक टू सेव द लाइफ. अच्छा, जब किसी की जान बचाते हैं तो यू कैन नॉट एक्सप्रेस इन वर्ड्स, तो उससे बड़ी जॉब सेटिस्फेक्शन मिल रही होती है कि भाई जो है वो किसी की जो है उसने जान बचाई है, राइट? तो दैट इज रियली इम्पॉर्टेंट थिंग टू काउंट ऑन. तो सिमिलरली अगर हम देखें कि जो है एडी इज वन ऑफ द अदर एग्जाम्पल वी हैव इट इन आवर सोसाइटी. तो एडी इवन दो they are not getting paid as supposed to be the one, ठीक है, अब उनकी जो ambulance service है and all, minimum charges होते हैं, but definitely they are working round the clock to save the lives of the people. तो उनको जो जान बचा के जो satisfaction मिलती है, that is priceless. Now what is job satisfaction? There are other ways that people can be motivated to be more committed to their job and work more effectively. They need to get enjoyment from doing their job. However, there are some factors that will make employees unhappy, and these must be satisfied before the employees can be motivated in a positive way. For example, if the management of the business is not good and the employees are treated badly, giving them fringe benefits will probably not motivate them. बिल्कुल सही बात है कि भाई
क्या है कि आप जो है नो मैटर कितना ही जो है जो उनकी सैलरी दे दो और उनको अदर बेनिफिट्स दे दो, बट इफ यू आर गोइंग टू स्कोल्डेड, आप उनके साथ मिसबिहेव करो, उनको स्कोल्ड करते रहो एंड यू डोंट गिव देम रिस्पेक्ट, तो डेफिनेटली दे आर नॉट गोइंग टू बी सेटिस्फाइड कस्टमर्स एट द एंड ऑफ द डे और एट द एंड ऑफ द टर्म दे से ओके वी वोंट कंटिन्यू वर्क एंड वी आर गोइंग टू लीव। सो उसमें आपका जो लेबर टर्नओवर वो हाई होगा, और जब लेबर टर्नओवर हाई होगा तो कंपनी को क्या होगा कि दूसरे वर्कर्स हायर करने पड़ेंगे, उनको ट्रेन करना पड़ेगा, दैट्स अगेन टू गोइंग टू बी मोर कॉस्टली। तो कंपनी की बड़ी कोशिश होती है कि वर्कर्स को रिटेन रखें, लॉन्ग टर्म पे रखें, वरना क्या होता है कि ये एम्प्लॉयज के लिए तो नुकसानदेह होता है, काम बिजनेसेस के लिए भी इट्स गोइंग टू बी से अनहेल्दी एंड इट्स गोइंग टू कॉज देम दे आर इन टर्म्स की उनकी प्रोडक्टिविटी लो हो जाती है एंड सो ऑन। एम्प्लॉयज लाइक हैव डिफरेंट आइडियाज अबाउट द मेक देयर जॉब सेटिस्फाइंग, दे इंक्लूड पे द अमाउंट ऑफ मनी पेड टू एन एम्प्लॉय, अपॉर्चुनिटीज फॉर प्रमोशन, वर्किंग कंडीशंस, फ्रेंच बेनिफिट्स और नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स, द वे दैट द एम्प्लॉयज मैनेज और ट्रीटेड, वर्किंग आवर्स, कोलीग्स, द नेचर ऑफ द वर्क इटसेल्फ, लेवल ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, द सेंस ऑफ अचीवमेंट डिराइव फ्रॉम द जॉब, रिकग्निशन फॉर गुड वर्क, चांस फॉर ट्रेनिंग, स्टेटस ऑफ द जॉब। सो दीज आर ऑल द एग्जाम्पल ऑफ द जॉब सेटिस्फेक्शन। आप पे से बात करते हैं, जब हम पे की बात कर रहे हैं तो जॉब सेटिस्फेक्शन किस तरह होगी कि अगर जो वो काम कर रहे हैं तो अकॉर्डिंग टू द मार्केट, ये मार्केट से ज्यादा जो है उसको पेमेंट है मिल रही है, अंडर पेड नहीं है, ठीक है, उसकी नेसेसिटीज पूरी हो रही है, ठीक है, ही कैन फुलफिल सम ऑफ हिज वॉन्ट्स एज वेल, ठीक है। अगर अंडर पेड होगा तो डेफिनेटली नो मैटर कितने ही बेनिफिट्स देते हैं, कितनी पर्क्स देते हैं, तो दैट पर एम्प्लॉय इज नॉट गोइंग टू बी मोटिवेटेड। अपॉर्चुनिटीज फॉर प्रमोशन है, ठीक है, वहाँ पे ये नहीं है कि कोई कैप लगा हुआ है या फिर वहाँ पे जो है बहुत मुश्किल है प्रमोशन का, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जो सी एस आर है तो देर आर वेरी हार्डली एनी चांसेस फॉर प्रमोशन। ये सी एस आर कौन से थे, कॉल सेंटर रिप्रेजेंटेटिव जो कि आपके कॉल सेंटर्स पे दे डू वर्क इन, ठीक है, तो उनके लिए ज़रा मुश्किल होता है। सिमिलरली वर्किंग कंडीशंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि वर्किंग कंडीशंस में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, आपकी हीटिंग है, लाइटिंग है, एयर कंडीशनिंग सिस्टम है, ठीक है। तो अगर आप से जैसे लाइट चली जाती है तो देन बोथ साइड्स टीचर्स एंड से इवन स्टूडेंट्स और इफ वेन वी आर गोइंग टू स्पीक इन एम्प्लॉयज, नो बट इज गोइंग टू बी कम्फर्टेबल, राइट। फ्रेंच बेनिफिट्स, इफ यू आर गोइंग टू लुक इन टू द फ्रेंच बेनिफिट्स और नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स जो है वो उसको जो है इनफ मिल रहे हैं एज कम्पेयर टू द मार्केट, द वे दैट द एम्प्लॉयज मैनेज और ट्रीटेड, उसको जो है रिस्पेक्टफुल वे में उसको ट्रीट किया जा रहा है। अच्छा, इंपॉर्टेंट चीज वर्किंग आवर्स, लॉन्ग वर्किंग आवर्स नहीं है, ये भी वन ऑफ द फैक्टर है कि इतना ज़्यादा थक जाता है कि द एम्प्लॉय इज टू बिजी इन वर्क दैट पर्सन इज नॉट हैविंग एनी टाइम फॉर द रेस्ट और टाइम टू स्पेंड द मनी। व्हाट्स द यूज ऑफ वर्किंग इफ यू कैन नॉट एंजॉय द मनी और द प्लेजर एट होम विद योर लव वन, सो देन व्हाट्स द पॉइंट। कुलीग्स आर से फ्रेंडली, नॉट हॉस्टाइल, द नेचर ऑफ द वर्क इट सेल्फ जो है बहुत टायरिंग नहीं है, बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं है, यू रियली इंजॉय योर वर्क, दैट्स रियली इम्पॉर्टेंट। लेवल ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, टाइम टू टाइम आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती रहती है, डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी होती है, द सेंस ऑफ अचीवमेंट डिराइव फ्रॉम द जॉब के वहाँ पे मोटिवेट किया जाता है उसको, आपको जो है एक्नॉलेज किया जाता है कि येस यू हैव डन अ गुड जॉब, राइट। रिकग्निशन फॉर गुड वर्क इन टर्म्स एम्प्लॉय ऑफ द मंथ और ये फ्रॉम द टॉप मैनेजमेंट आपको, एंड चांस फॉर ट्रेनिंग बिकॉज ट्रेनिंग इम्प्रूव प्रोडक्टिविटी, चांस फॉर द ट्रेनिंग जो है वो दी जाती है, तो दैट्स रियली इम्पॉर्टेंट, ओके। एंड स्टेटस ऑफ द जॉब, इफ यू आर गोइंग टू लुक इन टू कि स्टेटस ऑफ द जॉब क्या है, तो दीज आर ऑल द पॉइंट्स दैट इफ यू आर गोइंग टू लुक इन टू दैट दे रियली हेल्प टू मोटिवेट वर्कर्स एंड दे आर ऑल कम अंडर द कैटेगरी ऑफ द जॉब सेटिस्फेक्शन।
Inshallah, we are going to continue this topic tomorrow. Allah Hafiz.